चल बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों इस बाइक का क्लच प्रेस करने से इंजन से एक्स्ट्रा आवाज़ आने लग जाती है, इंजन की आवाज़ तब्दील हो जाती है। ये आवाज़ क्यों आती है और इसको कैसे ठीक किया जाता है, ठीक करने पे कितना खर्चा आएगा, सारी की सारी डिटेल आपको इसी वीडियो में मिल जाएगी। सबसे पहले इस बाइक का मेन फुटबार, सिलेंसर, किक और इंजन का जो ऑयल है वो निकाल लेना है। उसके बाद क्लच केबल को भी आपने इंजन से अलग कर लेना है। उसके बाद 8 बोल्ट्स होंगे क्लच साइड कवर के। 8 नंबर के टी रॉड की मदद से सारे के सारे बोल्ट्स आपने खोल लेने हैं और फिर क्लच वर्म को ऊपर की तरफ प्रेस करेंगे तो क्लच साइड कवर जो है ऑटोमेटिकली बाहर आ जाएगा। उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे क्लच बेरिंग फिट होता है। इस क्लच बेरिंग को आपने बाहर निकालना है। सबसे पहले तो इसका फॉल्ट ट्रेस करना है। अगर क्लच बेरिंग के अंदर एक्स्ट्रा फ्री प्ले आ जाए तो क्लच प्रेस करने से आवाज़ आती है और ये आवाज़ बढ़ती चली जाती है। अगर आप वक्त पे बेरिंग को तब्दील नहीं करवाएंगे तो बेरिंग टूट भी जाता है, जिससे इंजन में काफ़ी सारा नुकसान हो जाता है। अब बेरिंग रिप्लेस करने से पहले इंजन को अच्छी तरह पेट्रोल के साथ आपने एक मरतबा ज़रूर वॉश कर लेना है, ताकि गंदा ऑयल, जमा हुआ ऑयल जो है वो अच्छे से वॉश हो जाए। बहुत सारे दोस्त हमसे हमारी शॉप का एड्रेस पूछते हैं, तो हमारी शॉप का एड्रेस है पाक बाइक रिपेयरिंग सेंटर, दारुल सकीना रोड, बहादुर टाउन, झंग सदर, नियर जेगम हॉस्पिटल। गूगल क्रोम पे भी आप सर्च कर सकते हैं पाक बाइक रिपेयरिंग शॉप एड्रेस, तो आपको हमारी शॉप की लोकेशन भी मिल जाएगी। जब भी आप क्लच साइड खोलें तो ये जो जाली है आपको ऑयल पंप वाली, इसको ज़रूर पेट्रोल के साथ वॉश करना है और एयर प्रेशर लगा के इसको वापस फिट कर देना है। यहाँ से होता हुआ जो ऑयल है आगे पूरे इंजन को सप्लाई होता है। और फिर आपने क्लच साइड कवर जैन, वो भी हम क्रॉन लिफान का डाल रहे हैं और उसके अलावा क्लच बेरिंग जो है वो भी हम क्रॉन लिफान का डाल रहे हैं। क्लच बेरिंग का जो नंबर होता है 6000 नंबर होता है। CD70 बाइक का, चाइना की बाइक का 6001 नंबर। इस बेरिंग की जो प्राइस है वो 80-90 रुपए के अराउंड होती है। उसके अलावा 40-50 रुपए का जो क्लच साइड कवर का जैन होता है। कुछ लेबर चार्जेस होते हैं 350-400 रुपये। जब भी आप बेरिंग फिट करें तो उसकी जो सील्स लगी होती हैं उसको आपने बड़े एहतियात से निकालना है। सील निकाल के ही आप फिट करेंगे। जिस स्पोक की मदद से आप सील को निकालेंगे वो स्पोक जो है बेरिंग की अंदर वाली साइड पे जहाँ पे गोलियाँ होती हैं वहाँ पे टच ना हो। अगर वहाँ पे टच हो गई तो गोलियाँ डैमेज हो जाती हैं और वो आवाज़ पैदा करती हैं। क्रॉन लिफान कंपनी की कोई भी प्रोडक्ट आप उनकी वेबसाइट क्राउन ई शॉप से परचेज़ कर सकते हैं। डिस्काउंट वाली जगह पे आप अगर जो हमारा कोड लिखेंगे PBR15 ऑफ, जो आपको स्क्रीन पर भी नज़र आ रहा होगा, तो आपको कोई भी प्रोडक्ट ख़रीदने पे 15% डिस्काउंट मिल जाएगा और पाकिस्तान के किसी भी शहर में आप क्रॉन लिफान कंपनी की कोई भी प्रोडक्ट मंगवा सकते हैं। बेरिंग को लगाने के बाद हमने क्लच साइड कवर का जैन लगाया। जैन लगाने के बाद साइड कवर लगा दिया और उसके बाद क्लच साइड कवर के टोटल 8 अदद बोल्ट्स होते हैं। बारी बारी आपने सारे बोल्ट्स को अपनी अपनी जगह पे ही लगाना है। 3 बोल्ट्स का जो साइज़ होता है वो मुख्तलिफ होता है, बाकी जितने भी बोल्ट्स होते हैं सभी का जो साइज़ होता है वो बिल्कुल सेम ही होता है। और जब भी आप क्लच साइड कवर को फिट करें तो उसके जो बोल्ट्स हैं वो अपोजिट साइड पे आपने कसने चाहिए, आमने सामने। अगर एक साइड के सारे बोल्ट्स कसने के बाद दूसरी साइड के सारे बोल्ट्स आप कसेंगे तो उस सूरत में अक्सर औकात क्लच साइड कवर जो है वो क्रैक हो जाता है, जिसमें आपको काफ़ी सारी प्रॉब्लम होती है, लीकेज के मसले होते हैं और आपको बाद में क्लच साइड कवर जो है वो वेल्ड करवाना पड़ता है। क्लच केबल जो है वो भी हमने फिट कर दी है। लुब्रिकेट करने के बाद एडजस्टमेंट आप अपने हिसाब से खुद करेंगे। जहाँ पे आपको एडजस्टमेंट ठीक लगती है वहाँ पे एडजस्ट करेंगे। उसके अलावा किक की अगर जो सील लीक हो तो वो भी आपने ज़रूर रिप्लेस करनी है। उसके बाद किक कस देनी है और फिर बाद में आपने इंजन ऑयल नया ही डालना है जब भी आप क्लच साइड खोलें। जी तो फ्रेंड्स, ये थोड़ा सा काम करने से आप अपनी बाइक के इंजन की जो आवाज़ है क्लच प्रेस करने से जो आती है वो बिल्कुल ठीक कर सकते हैं। अभी अल्हम्दुलिल्लाह इस बाइक के इंजन से कोई किसी किस्म की आवाज़ नहीं आ रही। अगर आप अपनी बाइक का इंजन ऑयल वक्त पे तब्दील नहीं करवाते तो इंजन के अंदर मुख्तलिफ किस्म के इशूज़ बन जाते हैं, जिसमें सबसे बेस जो है वो इंजन नॉइस प्रॉब्लम ही है। इंजन ऑयल वक्त पे तब्दील करवाना चाहिए। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।